हम अपन बात करेंगे किसान ट्रैक्टर लेने पर कितने परसेंट की सब्सिडी मिल सकती है। तो आपको बता दूं कि ट्रैक्टर लेने पर आपको 20% से 50% की सब्सिडी दी जाती है। और इसके मतलब क्या क्या एलिजिबिलिटी रहेगी वो बता देता हूँ कि इसमें आपके पास जमीन होनी चाहिए खुद की, और आपकी या 1.5 लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए। एक ही व्यक्ति एक ट्रैक्टर पर ये सब्सिडी पा सकता है। व्यक्ति का बैंक खाता आधार कार्ड और पैन कार्ड के साथ जुड़ा होना चाहिए। आवेदक व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए। योजना में आवेदन के लिए आपके पास आयु 18 से 60 वर्ष तक की होनी चाहिए। तो आपको मैं ये दस्तावेज रखे हैं तो उनका आप पढ़ लेना। ये वीडियो को रोक कर, तो ये दस्तावेज है, 9 दस्तावेज हैं। ये ट्रैक्टर की इस तरह सब्सिडी मिल सकती है और एलिजिबिलिटी रहेगी। मैंने आपको बता दिया। वीडियो को चेक करें अगला वीडियो देखने के लिए।